إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن مجید کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے پیغمبر، نصیحت کیجئے اور نصیحت کرتے رہیے. فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، نصیحت سے دنیا والے فائدہ اٹھائیں نہ اٹھائیں، جن کے دلوں میں ایمان ہے، جو اہل ایمان ہے، جو بھی صاحب ایمان ہے، نصیحت ان کی زندگیوں میں یقیناً رنگ دکھائے گی اور وہ نصیحت کا اثر قبول کریں گے. نصیحت کا سب سے بڑا اسٹیج، جہاں سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے، اپنے اصحاب سے، اہل ایمان سے مخاطب ہوئے، وہ خطبہ جمعہ کا اسٹیج تھا. خطبہ جمعہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ نصیحتیں ارشاد فرماتے تھے جو صحابہ کے لیے ہفتہ بھر کے لیے زاد سفر، توشے آخرت، تجدید ایمان کا سبب بنا کرتی تھیں. خطبہ جمعہ کے علاوہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقتاً فوقتاً صحابہ کو مختلف حوالوں سے نصیحت کرتے تھے، حتیٰ کہ آپ نے، حالانکہ خواتین مسجد نبوی میں حاضر ہوتی تھیں، پھر بھی ہفتے میں ایک دن آپ نے خواتین کے لیے، لیڈیز کے لیے خاص کیا. جب وہ مدینے کے کسی گھر میں جمع ہو جاتی تھیں، اکٹھا ہوتی تھیں، اور پیارے نبی وہاں تشریف لے جاتے تھے اس گھر میں، اور خاص طور پر خواتین سے، صحابیات سے خطاب کرتے تھے، نصیحت فرماتے تھے. آج جسے ہم ہفتہ واری اجتماع کہتے ہیں، یہ دراصل یہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. جمعہ کے علاوہ بھی نصیحت کی محفلیں، نصیحت کی مجلسیں جمتی تھیں پیارے نبی کے زمانے میں، عہد سلف میں، جہاں ایسی گفتگو ہوتی تھی کہ جس سے انسان کے ایمان کی تجدید ہو، اور ایک مسلمان کو یہ پیغام ملے کہ مجھے زندگی میں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے. حضرات، آج کے خطبے میں ایسی ہی کچھ باتیں میں بطور نصیحت، بطور یاد دہانی آپ سب کے لیے، بل اپنی ذات کے لیے لے کر حاضر ہوا ہوں. کچھ ایسی باتیں مثالی زندگی گزارنے کے لیے، کامیاب زندگی گزارنے کے لیے، مثالی مومن کہلانے کے لیے، ایک اچھا مسلمان کہلانے کے لیے کچھ باتیں ہیں، کچھ چیزیں ہیں، کچھ اعمال ہیں جو میری زندگی میں، آپ کی زندگی میں، آپ کے لیل و نہار میں، آپ میرے لیل و نہار میں، آپ کے شب و روز میں، میرے شب و روز میں، ان باتوں کا ہونا بہت ضروری ہے. کچھ ایسی ہی نصیحتیں آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی بات یاد رکھیے کہ زندگی میں ہمیشہ
मकसद जिंदगी पे नजर रहना चाहिए, मकसद जिंदगी को भूलना नहीं चाहिए। क्यों आए हैं हम दुनिया में, जिंदगी किस लिए मिली है? खाना, पीना, सोना, जागना, खेलना, कूदना, पहनना, ओढ़ना, बस यही मकसद है। शैतान चाहता है कि हम मकसद जिंदगी को फरामोश कर बैठें, वो भुलाना चाहता है, दुनिया में इतना मोह करना चाहता है, मगन करना चाहता है, मसरूफ करना चाहता है कि मकसद हयात पे नजर ना रहे। और जैसे और सारी मखलूकात जीती हैं बगैर मकसद के, उनकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं, हम भी अकल रखते हुए, फिरासत रखते हुए, समझ बूझ रखते हुए भी शैतान चाहता है कि हम इसी तरह से बेमकसद जिंदगी गुजारें। पुरानी मजीद ऐसे लोगों को जो जिंदगी में मकसद जिंदगी को फरामोश कर जाते हैं, भूल जाते हैं, सख्त वाइद सुनाता है। लहुम कुलूबुल ला यफकहून बिहा ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون। इनके दिल तो हैं पर वो इन दिलों से समझते नहीं, इनकी आंखें तो हैं पर वो इन आंखों से देखते नहीं, इनके कान तो हैं पर इन कानों से वो नसीहत की बातें सुनते नहीं। أولئك كالأنعام, ये ऐसे जी रहे हैं जैसे जानवर और चौपाए जी रहे हैं। बलोम अजल, बल्कि ये इंसान जानवरों से गया गुजरा है, समझ बूझ और अकल जैसी नेमत रखते हुए मकसद हयात से गाफिल है। उलाइका हुमुल गाफिलून, और यही गफलत में मुब्तला है। हमें मकसद को भूलना नहीं चाहिए, हम यहां आए हैं तैयारी के लिए, आखिरत के लिए, यहां के एक एक कौलो अमल का हमें हिसाब देना है। हशर की अदालत कायम होने वाली है, और जो जिंदगी हम 70 साल, 80 साल, 100 साल, 50 साल यहां गुजारेंगे, जिंदगी के लम्हे लम्हे का, मिनट मिनट का, एक एक सेकंड का, जबान से निकलने वाले एक एक कौल और आजा व जवारे से सरजद होने वाले एक एक अमल का हिसाब अल्लाह की अदालत में पेश करना है। ये मकसद एक एक सांस में होना चाहिए, कभी इस मकसद को भूलना नहीं चाहिए। अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह वान अपने आप में दुनिया से मुखातब होते कहते थे, दुनियावी ख्यालात आते, दुनिया अपनी तरफ खींचती, दुनिया अपनी तरफ रागिब करती, अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह अपने ख्यालात में, अपनी निजी जिंदगी में, अपने आप में दुनिया से मुखातब होते हुए कहते थे, या दुनिया गुर्री गैरी फकत तल्लक्तु की अलबत्त। हजरत अली कहते थे, है दुनिया मुझे धोखा देना चाहती है, जा मुझे नहीं किसी और को धोखा दे। फकत तल्लक्तु की अलबत्ता, मैंने तो तुझे तलाक बत्ता दे दिए, तलाक बाइन दे दिए, जिस तलाक के बाद रुजू करने का चांस नहीं होता है। कहा मैंने तुझे तलाक बाइन दे दिए, तलाक बत्ता दे दिए, दुनिया जा किसी और को धोखा दे, मुझे धोखा मत दे। एक एहसास हजरत अली का, एक तअस्सुर हजरत अली का, ये एक तजुर्बा दुनिया के साथ हजरत अली का, ये कि दुनिया जब अपनी तरफ रागिब करती थी, खींचती थी, किस तरह सहाबा फौरन मकसद हयात पे नजर रखते थे और मकसद से हटाने वाले ख्यालात और एहसासात और शोर का कैसे वो मुकाबला करते थे, उसकी एक मिसाल है। इसलिए मोहतरम भाइयों, सबसे पहली चीज मकसद के लिए जीना है। हमारे जीने के अंदाज को देखकर दुनिया कहां है, ये मकसद के लिए जी रहा है, आखिरत के लिए जी रहा है। हमारे कौल व अमल, हमारे शब रोज, हमारे लैलो नहार से ये लगना चाहिए कि हम दुनिया में दुनिया के लिए नहीं जी रहे हैं, हम दुनिया में किसी और आलम के लिए जी रहे हैं, आने वाली आखिरत के लिए जी रहे हैं, कब्र के लिए जी रहे हैं और हश्र व नश्र के लिए जी रहे हैं। और जब मकसद के लिए जियेंगे तो सबसे बड़ी चीज है इबादत, और इबादत में सबसे बड़ी इबादत है नमाज। जिस जिंदगी में नमाज नहीं, उस जिंदगी में कोई खैर नहीं। जिस जिंदगी में नमाज नहीं, उस जिंदगी में कोई भलाई नहीं। मुसलमान और नमाज ना पढ़े, मुसलमान और जिंदगी में नमाज का एहतमाम ना हो, और पढ़े भी तो जैसे वक्त मिला तो पढ़ लिया, नहीं तो फिर दुनिया मुकद्दम है। नहीं मेरे भाई, नमाज का एहतमाम यूं होना चाहिए,
हमारी जिंदगी की मशगूलियतों में सबसे अहम मशगूलियत नमाज। नमाज से बढ़कर कोई मसरूफियत ना हो, नमाज से ज्यादा हम कोई काम ना। और है क्या बताओ, नमाज से ज्यादा हम कोई काम है इस दुनिया में? अल्लाह की कसम नहीं है। नमाज का एहतमाम होना चाहिए, वक्त की पाबंदी के साथ, जमात की पाबंदी के साथ हर नमाज का एहतमाम होना चाहिए। और अगर कभी गफलत हो गई, कभी भूल हो गई, चूक हो गई, फौरन तदारुक करके नमाज दोहरा लेनी चाहिए। प्यारे नबी फरमाते हैं, मन नामा अन सलातिन औ नसीहा फलयुसल्लिहा इज़ा ज़करहा। जो सो जाए या भूल कर नमाज छोड़ दे, आंख लगने की वजह से नमाज छोड़ दे, फौरन जैसे ही याद आए या जागे फौरन वो नमाज पढ़ ले। तो मोहतरम भाइयों, नमाज, जिस जिंदगी में नमाज नहीं वो कामयाब जिंदगी किसी भी सूरत हो नहीं सकती। कुरान ने कहा, حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين। अपनी जिंदगी में हमेशा नमाजों की हिफाजत करो, सारी नमाजों की, पंज वक्ता नमाजों की। वो सिर्फ फराइज नहीं, फराइज के साथ सुन्नतें हैं, सुन्नतें नहीं, सुनन के साथ नवाफिल हैं। एक मोमिन फराइज सुनन नवाफिल सारी नमाजों का एहतमाम करता है, जिंदगी में खैर और बरकत नमाज से आती है। तो मोहतरम भाइयों, नमाज की पाबंदी कीजिए। हम चार नमाजें पढ़ते हैं, दिन में कोई एक नमाज भी छोड़ते हैं तो जिंदगी की सबसे बड़ी गलती और जिंदगी की सबसे बड़ी भूल हमसे हो रही, समझिए। नमाज से अहम कोई और काम नहीं हो सकता, नमाज से अहम कोई और मसरूफियत नहीं हो सकती, नमाज से अहम कोई और मशगूलियत नहीं हो सकती। जिस नबी ने ताइफ का जख्म खा के मुशरिकीन के हक में बद्दुआ न दी, लहू लहान हो के जिस नबी ने मुशरिकीन के हक में बद्दुआ न दी, उस नबी की जबान से उस वक्त बद्दुआ निकल गई कि जब जंग में मशगूल रखने की वजह से असर का वक्त निकल गया, मगरिब में आप दाखिल हो गए तो आपकी जबान से बद्दुआ निकल गई, मल अल्लाहु बुयूतहुम व कुबूरहुम नारा शगलूना अनिस सलातिल वुस्ता सलातिल असर। अल्लाह इनकी कब्रों को आग से भर दे कि इन्होंने हमें असर की नमाज से गाफिल कर दिया, यहां तक के सूरज डूब गया। ताइफ का जख्म खा के भी बद्दुआ नहीं निकली थी आपकी जबान से, पर जिनकी वजह से, जिनके सबब से एक वक्त की नमाज कजा हो गई, उनके हक में नबी रहमत की जबानी बद्दुआ निकल गई। इसे याद रखना, नमाज मत छोड़िएगा लिल्ला। आप खुद पाबंदी कीजिए, अपने बीवी बच्चों से पाबंदी करवाइए, अपने घर वालों से पाबंदी करवाइए। मैं नमाजी रहूं, मेरे बीवी बच्चे नमाजी ना, क्या फायदा है? कुरान ने कहा, वामुर अहलका बिस्सलाह वस्तबिर अलैहा। ए पैगंबर, अपने घर वालों को, अपने फैमिली मेंबर्स को नमाज का हुक्म दीजिए और आप खुद भी नमाज की इबादत में जम जाइए। इस्माइल अलैहिस्सलाम की तारीफ कुरान ने की, वज़कुर फिल किताबी इस्माइल इन्नहु काना सादिकल वादी व काना रसूलन नबिया व काना यामुरु अहलहु बिस्सलाह। कि इस्माइल अलैहिस्सलाम की खूबियों में से एक बहुत बड़ी खूबी ये थी, वो खुद नमाज कायम कर देते और अपने सारे फैमिली मेंबर्स को नमाज का हुक्म देते थे। तो नमाज, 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 नमाज को ना भूलिए, नमाज को फरामोश ना कीजिए। जिंदगी में कोई नमाज हमसे छूटने ना पाए और भूल हो जाए, गफलत हो जाए, सो जाए तो फौरन उठ के छोटी हुई नमाज का तदारुक करें। कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, हमारी जिंदगी में तिलावत कुरान का एहतमाम होना चाहिए। याद रहे, कुरान ये रूह की गिजा है। हम जितना कुरान पढ़ेंगे हमारी रूह को उतनी गिजा मिलेगी। कुरान से हम दूर हो जाएंगे हमारी रूह मुजतरिब हो जाएगी, हमारी रूह बेचैन हो जाएगी। और रूह जब बेचैन होती है, मुजतरिब होती है, तो जिंदगी का सुकून चला जाता है। अल्लाह ने इस रूह का सुकून अपने कलाम कुरान मजीद के अंदर रखा है। कुरान से जितना जुड़ोगे, कुरान से जितना नजदीक रहोगे, कुरान को जितना अपनाओगे, कुरान को जितना पढ़ोगे,
रूह को उतना ही सुकून मिलेगा, और रूह जब पुरसुकून होगी तो वल्लाह जिंदगी पुरसुकून होगी। हजार टेंशनों का आप आराम से मुकाबला कर सकेंगे जब आपकी रूह पुरसुकून रहेगी। बिजनेस के टेंशन है, कारोबार के टेंशन है, खानदानी टेंशन है, मुआशरे रहने दो। रूह को अगर उसकी गिजा कुरान की तिलावत की शक्ल में मिल रही है, अल्लाह आपको वो रूहानी ताकत देगा। तो जी मैं कह रहा था कि कुरानी मजीद ये रूह की गिजा है, कुरान से ताल्लुक रखिए। हमारी जिंदगी का कोई दिन तिलावत कुरान के बगैर नहीं जा। अच्छा देखिए, जरूरी नहीं कि आप रोजीना एक पारा पढ़ें, जरूरी नहीं कि आप रोजीना आधा पारा। प्यारे नबी फरमाते हैं अल्लाह के बंदो तीन आयतें पढ़ो बस, तीन आयतें। जब हमने रमजान में हदीस सुनाई, प्यारे नबी ने कहा कौन तुम में से ये नहीं चाहेगा कि वादिये बुथान जाए और वहां से मोटी ताजी एक फरबा ऊंटनी खरीद लाए। साहबा ने कहा हर कोई चाहता है। कहा हर सुबह अल्लाह के घर जाओ, मस्जिद जाओ, एक आयत पढ़ो, वो मोटी ताजी फरबा ऊंटनी एक ऊंटनी से बेहतर है। दो आयतें पढ़ोगे दो ऊंटनियों से बेहतर है, तीन आयतें पढ़ोगे तीन ऊंटनियों से बेहतर है, जितनी आयतें पढ़ोगे उतनी ऊंटनियों से बेहतर है। कुरान पढ़ना, कुरान से ताल्लुक रखना चाहिए। हाँ, जो रवानी से पढ़ सकते हैं, अच्छी तरह पढ़ सकते हैं, वो जरूर एक पारा पढ़े, दो पारा पढ़े, तीन पारा पढ़े। लेकिन मुझे चूंकि ज्यादा रवानी से पढ़ना नहीं आता, तेजी से पढ़ना नहीं आता, इसलिए मैं कुरान ही ना पढ़ू। नहीं, हमारी जिंदगी का कोई दिन तिलावत कुरान के बगैर नहीं गुजरना चाहिए। कुरान से जुड़ जाइए, कुरान के हो जाइए। और अगर फर्ज कीजिए वाकई पढ़ना आता नहीं है, सीखिए, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, सीखिए आप। और दूसरे कुरान वो किताब है कि जिसका पढ़ना ही नहीं, जिसका सुनना भी इबादत है, जिसका सुनना भी बाईस अजर व सवाब है। सीखते रहिए और रोजीना कुरानी मजीद सुनते रहिए। आइए हरमैन की जबानी माशाल्लाह, उनकी आवाज में, उनके प्यारे लहजे में, दुनिया जहां में उनकी तिलावत आम है, कुरानी मजीद के लिए थोड़ा सा वक्त निकाल लीजिए और बैठकर इत्मीनान से कुरान सुनिए। तो कुरानी मजीद हमारी जिंदगी में कुरान होना चाहिए। जिस जिंदगी में कुरान नहीं, वो जिंदगी बहुत सारी बरकतों से महरूम रहेगी। और फिर इसके अलावा मोहतरम भाइयों, चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह का जिक्र। देखो ये तीन इबादतें हैं, तिलावत, नमाज, तिलावत और जिक्र। अल्लाह ने एक आयत में इन तीनों इबादतों का तذکرہ फरमाया, اُتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنَ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةِ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ। اے پیغمبر، جو وحی آسمان سے آپ کے پاس آ رہی ہے اس وحی کی تلاوت کیجئے، اس قرآن کی تلاوت کیجئے اور نماز قائم کیجئے۔ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ، اور اللہ کا ذکر بہت بڑی۔ تین عبادتیں یہ ہر مومن کی زندگی میں ہونی چاہیے۔ जिक्र इतनी आसान इबादत, कोई तकलीफ नहीं, कोई मशक्कत नहीं, उसके लिए ना वजू की शर्त है, उसके लिए ना तहारत की शर्त है। जिक्र के लिए चलते फिरते उठते बैठते मेरी और आपकी जबान पे सुभान अल्लाह हो, अल्हम्दुलिल्लाह हो, अल्लाहु अकबर हो, ला इलाहा इल्लल्लाह हो, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह हो, सुभान अल्लाह बिहम्दिही हो, सुभान अल्लाह बिहम्दिही, सुभान अल्लाह अलअज़ीम पढ़े, सुभान अल्लाह बिहम्दिही अदद खल्क़ी व रिज़ा नफ़्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही, अल्लाहु अकबर। चलते फिरते मस्जिद आते आते हुए पढ़कर आइए, मस्जिद से घर जाते हैं घर जाते हुए गपशप करने के बजाय ये पढ़ते हुए जाइए। दुकान में बैठे हुए हैं, ग्राहक नहीं है, ग्राहक नहीं है, बस जिक्र करते हुए बैठिए। तो लिहाजा हमारी जिंदगी, हमारे शब रोज जहां तिलावतें कुरानी मजीद से मामूर होते हैं, वहीं हमारे शब रोज, हमारे लैलो नहार जिक्र इलाही से भी मामूर होने चाहिए। और हजरात एक और सिफत जो हमें अल्लाह का सच्चा बंदा बनाती है वो ये है कि हमेशा जिंदगी में शुक्रगुजार बन के रहो, ना शुक्री से बचो। अल्लाह से शिकवे करना, शिकायतें करना,
वो थोड़ी बहुत कुछ आजमाइशें जो आ जाती हैं, थोड़ी बहुत जो मुश्किलात आ जाती हैं, उसको लेके अल्लाह से शिकवे शिकायतें करना मोमिन अल्लाह की नाशुक्री करने वाला नहीं होता, वो हमेशा शुक्रगुजार बनता है। शुक्रगुजार बनो, इस जमीन पे नाशुक्री करने वाले बहुत हैं, और नाशुक्री अल्लाह के अजाब को दावत देती है, अल्लाह के अजाब को दावत देती है नाशुक्री। और शुक्रगुजारी अल्लाह के मुंतखब बंदों में आपको शामिल करेगी। अल्लाह ने कहा इअमलु आला दाऊद शुक्रा व कलीलुम मिन इबादी अश्शकूर, कि इस जमीन पर मेरी शुक्रगुजारी करने वाले बंदे बहुत थोड़े हैं। मतलब अल्लाह के मुंतखब बंदे होते हैं जिनकी जबान पे हमेशा अल्लाह की नेमतों की शुक्रगुजार। और शुक्रगुजार बनने के लिए एक चीज बहुत जरूरी है, वो है एहसास नेमत। जब तक एहसास नेमत ना हो हम शुक्रगुजार नहीं बन सकते। अल्लाह की किन किन नेमतों में मैं जी रहा हूं, अल्लाह की कितनी नेमतें मुझे मिली हुई हैं, अल्लाह अकबर, ये सोच जब तक नहीं आएगी हम शुक्रगुजार नहीं बन सकते। और जब हम जायजा लेंगे कि किन किन नेमतों में हम जी रहे हैं, तो कुरान चैलेंज करता है कि वह इन तउद्दु नेमत अल्लाह ला तुहसुहा, अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो शुमार करना चाहे ऐ नाशुक्र इंसान, इतनी नेमतों में तू जी रहा है, अल्लाह की नेमतों को गिनना और शुमार करना तेरे बस में नहीं होगा। एहसास होना चाहिए बस। प्यारे नबी देखो गुरबत की जिंदगी गुजार के, फख्र फाके की जिंदगी गुजार के, तंगदस्ती की जिंदगी गुजार के, चैलेंजेस से भरी हुई जिंदगी गुजार के, शुक्रगुजारी कैसी थी। अल्लाह अल्लाह, घर से निकले प्यारे ने, किस लिए निकले हैं? आपकी अजवाजे मुतहरात के किसी घर में खाने के लिए कुछ नहीं है, आपको भूख लगी है और खाने के लिए किसी घर में कुछ नहीं है, घर से निकले, देखा अबू बकर आ रहे हैं, कहा अबू बकर क्या माजरा? अबू बकर का शुमार मालदार सहाबा में होता है, पर आज अबू बकर का घर भी आज गुर्बत का शिकार है। अबू बकर ने कहा अल्लाह के नबी भूख सख्त लगी और मेरे घर में आज कुछ नहीं है। कहा अबू बकर इसी भूख ने तो मुझे भी निकाला है। दोनों आगे बढ़ रहे थे, रास्ते में उमर आ गए, कहा उमर क्या माजरा? उमर ने कहा अल्लाह के नबी भूख लगी है, घर में कुछ नहीं खाने के लिए। अल्लाह अकबर, नबी और नबी के दो सबसे अजीम सहाबा, तीनों को आज भूख ने घर से बाहर निकाला है। तीनों मिलके गए, एक अंसारी सहाबी के घर गए, घर पे नहीं थे, बीवी से पूछा कहां गए? बीवी ने कहा मीठा पानी लाने गए हैं वो, आइए तशरीफ लाइए। बीवी ने इस्तकबाल किया घर पे, अंसारी सहाबी की बीवी ने, इतने में वो सहाबी पानी लेके आ गए, देखा प्यारे नबी अबू बकर उमर घर पे मौजूद हैं, उनकी खुशी की इंतहा ना रही। फौरन घर के अंदर खजूरें जो मौजूद थीं वो रख दिया। मेहमान जब भी आता है आप उसके लिए स्पेशल जो तैयार करेंगे वो देर से आएगा, लेकिन आते ही जो है वो पहले दे देना चाहिए। खजूरें फौरन रख दी प्यारे नबी और अबू बकर उमर रजी अल्लाह अन्हुमा की खिदमत में, कहा अल्लाह के नबी तनावुल फरमाइए। और फिर फौरन गए, एक बकरी पकड़ी अपने रेवड़ में से, बकरी जबा की और जबा करके उसको अच्छी तरह से भूना बनाया और बना के प्यारे नबी अबू बकर उमर रजी अल्लाह अन्हुम की खिदमत में ला के रख दिया, कहा कि तनावुल फरमाइए। प्यारे नबी भी इत्मीनान से खाए, अबू बकर उमर रजी अल्लाह अन्हुमा भी इत्मीनान से खाए। और खाने के बाद प्यारे नबी मुतवज्जे हुए अबू बकर उमर की तरफ और कहा अबू बकर उमर इस बात को न भूलो कि कल रोज कियामत इस नेमत का भी हमें जवाब देना है। ऐसी गुरबत नादारी की जिंदगी गुजार कर एहसास जवाबदही इतना, शुक्रगुजारी का जज्बा इतना, और हम सुबह से शाम तक वल्ला नेमतों, आज का गरीब से गरीब भी सहाबा की जिंदगी से बेहतर जिंदगी गुजर रहा है, आज का गरीब से गरीब इंसान, लेकिन उनकी जिंदगियों में देखो कभी जबान पे कोई हर्फ शिकायत, कभी कहीं नाशुक्री, दूर दूर तक कहीं नाशुक्री उनकी जिंदगी में नजर नहीं आती।
ये हम हैं जो झूठे बंदे हैं अल्लाह के, बात बात पे शिकायतें कर बैठते हैं और नाशुक्री के अल्फाज हमारी जबानों पे बहुत जल्द आ जाते हैं। इस नाशुक्री से बचना चाहिए, नाशुक्री अजाब इलाही को दावत दे देती है। शुक्रगुजार बनना चाहिए और इसी शुक्रगुजारी की तालीम हमें दी गई जब हर नमाज के बाद, नमाज बाद के अज़कार में हम पढ़ते हैं रब्बी आइन्नी अला जिक्रिक व शुक्रिक व हुस्न इबादतिक, अल्लाह मेरी मदद फरमा कि मैं तेरा अच्छा से अच्छा जिक्र कर सकूं, मैं तेरी शुक्रगुजारी कर सकूं, तेरा शुक्रगुजार बंदा बन सकूं, तेरी अच्छी से अच्छी इबादत कर सकूं। इस सिलसिले में परवरदिगारा मेरी मदद फरमा रब्बी आइन्नी अला जिक्रिक व शुक्रिक व हुस्न इबादतिक। और हजरात एक और सिफत जो मुझे और आपको एक कामयाब और अच्छा मुसलमान बना वो है, मुझे भी आपको भी ये कोशिश करनी चाहिए कि जिंदगी में मेरी जात से कभी किसी को तकलीफ ना पहुंचे, लेकिन अगर दूसरों की जानिब से तकलीफ पहुंचती है तो बर्दाश्त करूं, मैं किसी को तकलीफ ना दूं, लेकिन अगर दूसरा तकलीफ देता है तो बर्दाश्त करो। बहुत अजीम सिफतें, ये दो सिफतें जिसके अंदर आ गईं, मेरी जात से किसी को तकलीफ ना हो, न मेरी जबान से, न मेरे हाथ से, न मैं किसी को गाली दूं, न मैं किसी की गीबत करूं, न मैं किसी को बुरा भला करूं कहूं, न मैं किसी का मजाक उड़ाऊं, न मैं किसी की तहकीर करूं, न मैं किसी की तजलील करूं, न मैं किसी पे रोब जमाऊं, ना मैं अपने गलत मामलात से किसी के दुख दर्द का बाइस बनूं, ना मैं किसी पे जुल्म करूं, ना मैं किसी को धोखा दूं। अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान कौन है, मुसलमान का इंट्रोडक्शन क्या है, तारुफ क्या है? लिसान नबुवत फरमाती है, प्यारे नबी फरमाते हैं मुसलमान का तारुफ और इंट्रोडक्शन ये है, मुसलमान वो है जो ना अपनी जबान से किसी को तकलीफ देता है, ना अपने हाथ से किसी को तकलीफ देता है। और दूसरी तरफ दूसरे अगर मैं तकलीफ ना दूं, लेकिन अगर दूसरा मुझे तकलीफ देता है तो सह लूं और बर्दाश्त कर लूं, ये ईमान का बहुत ही आला दर्जा है। प्यारे नबी ने फरमाया अल मुमिनु अल्लजी युखालितु अन्नास ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم, وہ مومن جو لوگوں سے تعلقات رکھتا ہے, لوگوں کے ساتھ ملتا جلتا ہے, لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا, اب جو لوگوں کے ساتھ ملے گا نا وہ لوگ ہر طرح کے ہوتے ہیں, ڈنک مارنے والے بھی ہوتے ہیں, ڈسنے والے بھی ہوتے ہیں, لوگ کئی قسم کے ہوتے ہیں, کہ جو مومن لوگوں کے ساتھ تعلقات رکھتا ہے اور ان سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کرتا ہے, یہ اللہ کے نزدیک بہت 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 بہتر ہے اس مومن سے جو نہ لوگوں کے ساتھ ملتا جلتا ہے اور نہ ہی لوگوں سے ملنے والی تکلیفوں پہ صبر کرنے کا حوصلہ رکھتا ہے۔ تو لہذا جہاں تک ہو سکے, اس پہ بہت دشوار ہے یہ صفت پیدا کرنا, میری ذات سے تکلیف نہ پہنچے دوسروں کو, اس پہ تو بہت سارے اتر سکتے ہیں, لیکن دوسرے سے مجھے تکلیف پہنچی اور میں صبر کروں, یہ صفت پیدا کرنے کے لیے بڑی عزیمت چاہیے, بڑا صبر چاہیے, بڑا ضبط چاہیے, عفو و درگزر کا مزاج چاہیے, معاف کرنے کا حوصلہ چاہیے, ورنہ انسان بڑا انتقامی مزاج واقع ہوا ہے, انتقامی مزاج, کوئی مجھے ایک تھپڑ مارے تو میرا من کرتا ہے کہ 10 تھپڑ ماروں میں اس کو, یہ انسان ہے, انسان کے نفس کے اندر یہ چیز ودیت کر دی گئی ہے, مجھے اپنے نفس سے لڑنا پڑے گا, مجھے اپنے نفس پہ غلبہ پانا پڑے گا۔ آخری صفت حضرات جسے بتا کر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں, کامیاب زندگی اور کامیاب آخرت کے لیے میرے لیے آپ کے لیے ایک اور صفت بہت ضروری, وہ ہے خود احتسابی۔ خود احتسابی کا مطلب کیا ہے؟ جسے دوسرے الفاظ میں محاسبہ نفس کہا جاتا ہے, میں اپنا حساب میں خود لوں۔ ایک تاجر, ایک بزنس مین جو ہے نا, جب بھی وہ بزنس کرتا ہے سونے سے پہلے ہر شام وہ حساب کرتا ہے, آج میں نے کیا پایا ہے, کیا کھویا ہے, آج مجھے کہاں نقصان ہوا, کتنا نقصان ہوا, کہاں پیدا ہوا, کتنا پیدا ہوا, نقصان ہوا تو کس لیے, فائدہ ہوا تو کس لیے,
वही कामयाब ताजिर कहलाता है जो हर शाम तकिए पर सर रखने से पहले अपने नफ़ो नुकसान का हिसाब करता हो। दुनिया और आखिरत की इस तिजारत में भी याद रखना, जो जन्नत कमाने का सौदा है और जहन्नम से खुद को बचाने का सौदा है, इसमें भी खुद एहतसाबी और मुहासबा नफ्स बहुत जरूरी है। तकिए पर सर रखने से पहले सोचो, आज कहीं मुझसे शिर्क तो नहीं हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह नहीं हुआ। आज मैंने पांचों नमाजें अदा की, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अदा की। आज मैंने किसी को धोखा तो नहीं दिया, नहीं दिया, अल्लाह का शुक्र है। आज मैंने कहीं झूठ तो नहीं बोला, नहीं बोला, अल्लाह का शुक्र है। या कहीं हाँ, आज मैंने फलां को छोटा सा धोखा दे दिया, आज मेरी जबान से फलां को तकलीफ हो गई, चलो कल सभी उठ सुबह उठ के जाएंगे उस बंदे के पास, माफी मांग लेंगे, रफा दफा कर लेंगे। ये खुद एहतसाबी बहुत जरूरी, याद रखो। हजरत उमर कहते थे, हासिबू अनफुसकुम क़ब्ला अन तुहासबू वज़नूहा क़ब्ला अन तुज़नू। हजरत उमर कहते थे, लोगो, यौमुल हिसाब के आने से पहले अपना हिसाब आप ले लो, यौमुल हिसाब के आने से पहले अपना हिसाब आप ले लो, और कियामत के रोज मीजान और तराजू में तोले जाने से पहले दुनिया में खुद अपना वजन कर लो कि ईमान के तराजू में कितने वजनदार हो तुम। ये खुद एहतसाबी भाई बहुत जरूरी है, ये हमें अपनी कमजोरियों से वाकिफ कराएगी और हमारे अंदर पाई जाने वाली कमजोरियों की इसलाह का पैगाम देगी। खुद एहतसाबी अगर ना हो, मैं बहुत सही हूं, मैं बहुत सही हूं, यही कह के चलते रहेंगे, तो फिर कल रोज़े क़ियामत उन लोगों को बहुत पछताना पड़ेगा जिन्होंने दुनिया में जीते रहे हुए अपना हिसाब आप ना लिया हो, दुनिया में जीते हुए जीते जी अपना हिसाब आप ना लिया हो, कल रोज़े क़ियामत उनके हक में सिवाय पछतावे की कुछ ना आए। रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि रब्बुल इज़्ज़त मुझ कहने वाले को भी और आप सभी सुनने वालों को भी ये खुद एहतसाबी की तौफीक नसीब फरमाए। मोमिनाना जिंदगी और कामयाब जिंदगी गुजारने के लिए ये जो लाजिमी मतलूबा सिफात हैं, अल्लाह ये सिफात हमें अपने अंदर पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم।